A very good morning to all children. Today we are going to start with a new lesson, that is healthy foods. Healthy food. Okay. Now in this there are two topics. First is food groups, meals in a day, and healthy eating habit. Okay. First we'll see what is food groups. Hamara first topic. I'm going to start with page number 196. मैं पेज नंबर 196 से शुरू कर रही हूँ. सो यू आर सिटिंग विद द पेंसिल ऑल्सो. नाउ फर्स्ट इट इज वी गेट आवर फूड फ्रॉम द प्लांट्स एंड एनिमल्स. कलर द सर्कल्स ग्रीन फॉर द आइटम्स दैट वी गेट फ्रॉम द प्लांट्स एंड रेड फॉर द आइटम्स दैट वी गेट फ्रॉम द एनिमल्स. सो टेक अ कलर पेंसिल, टेक अ ग्रीन, और अभी तुरंत पेंसिल कलर पेंसिल नहीं है देन ऑल्सो फाइन. You can just shade or do like that, okay? If you are having a colors with you, take a green and take red. Green wo food pe color karna jo hume plants se milta hai. And red we will put for those which we get from animals, okay? Now the first one is bread. Bread, how do we make bread? It is from the wheat or from the maida, right? So we get it from plants, so that is green. The next is tomato soup. I love it. Okay, now it is tomatoes are from plants, so we will put a green color. The next is omelette. It is from the egg and animals give that, so we have to put red in it. The next is chicken, that is from the hen, so that is also red. Then the next one is chickpeas, that is from the plants, so you will color green. And then the milk, it is from the animals, so you will put a red. Okay, so the first bread will be green, tomato will be green, omelette will be red, chicken will be red, chickpeas green, and the milk will be red. Now the next is, we need food to live and grow. We must eat the right amount of different kinds of food to remain healthy. Let us learn about the different group of food. Now, hame, it is not that ki you have only a particular type of food. And just imagine ki, okay, mere ko aur koi nahi khana ki, I just want to have rice. And if I am having the plain rice, पूरा दिन मैं प्लेन राइस खाती रहूंगी, आई एम नॉट गोइंग टू गेट द सफिशियंट अमाउंट ऑफ द न्यूट्रिएंट्स व्हिच आई शुड हैव. है ना, मेरे को खाने में आई हैव टू हैव एवरीथिंग. हैव टू हैव द दाल, आई हैव टू हैव द राइस, आई हैव टू हैव द वेजिटेबल्स. मेरे को सब कुछ खाना चाहिए, तभी मेरे को मेरे बॉडी में जो भी मेरे को बॉडी में रिक्वायरमेंट है वो सब मेरे को मिलेगा, राइट? सो we need food to live and grow. We must eat the right amount of different kinds of food to remain healthy. Hame correct amount of alag alag different food and that too healthy food khana hai. Okay, tabhi hum healthy rahenge. Let us learn about the different groups of food. Now hum different group of food seekhne wale. Okay, the first one is, food can be divided into three groups. We should eat from each food group in the right amount to stay healthy. Hame per day, matlab every day, hame ye each sabhi group mein se food khana chahiye, tabhi hum healthy rahenge. Let us study about more about this food groups. Hum abhi iske baare mein detail mein padhne wale. Okay. The first one is energy giving food. The first one, food items like rice, wheat, sugar, honey, butter, oil give us energy to work and play. These foods are called energy giving food. Ek to hai rice, wheat jo hamara normal main food hota hai, right? Mummy roti sabji ya rice dal ya khichdi kadi aise banati hai. Kyun? राइस वीट जो है ना हमारी बॉडी को एनर्जी देते हैं, मोर एनर्जी. शुगर ज़्यादा नहीं खाना चाहिए, दैट इज़ नॉट गुड, क्योंकि आप प्लम्पी बन जाओगे. हनी इज़ गुड, दैट इज़ वन. बटर ऑल्सो अब लिमिटेड खाना चाहिए, ऑयल ऑल्सो लिमिटेड यूज़ करना चाहिए. एंड ये नहीं बोल रही हूँ कि राइस एंड रोटी भी ज़्यादा खाना चाहिए.
अगर मेरे बॉडी में सिर्फ दो रोटी खाने से मेरा पेट भर जाता है तो मेरे को सिर्फ दो रोटी खाना है, ऐसा नहीं कि ओ गॉड आई एम गोइंग टू हैव 8 रोटीज, नो दैट इज़ नॉट गुड। हमें हम जब खाना खाते हमें हमारा राइट अमाउंट ऑफ फूड खाना चाहिए। इफ़ माई टमी गेट्स फिल्ड अप विथ 2 रोटीज एंड वाटकी ऑफ राइस देन दैट इज़ द बेस्ट थिंग। हमें ओवर ईटिंग नहीं करना चाहिए, दैट मीन्स अस प्लम्पी, सो वी शुड नॉट डू दैट। ओके, सो वॉट इज़ द एनर्जी गिविंग फूड? द फर्स्ट वन इज राइस, देन कम्स स्वीट, शुगर, हनी, बटर, ऑयल। All this gives us energy to work and play. Sorry, these are called the energy giving food. Next is bodybuilding food. Food items like milk, fish, meat, egg, pulses, green peas, chicken help us to grow. This make our bones and muscles strong. These food items are called bodybuilding food. Now, I'm so sorry. Now the thing is, there are some food which helps us to grow. The first one क्या है? वो हमें energy देता है. But ये जो है ना, हमारी body को build करता है. मतलब हमें grow होने में help करते हैं. कौन-कौन से? First milk. आपको पता है एवरीडे मम्मी आपके पीछे पड़ते हैं दूध पीने के लिए मॉर्निंग शाम को, एंड यू शुड हैव इट, इट इज़ वेरी गुड। एंड जो नॉन वेजिटेरियंस है दे हैव फिश, मीट, एग, दैट इज ऑल्सो। बट कोई ज़रूरी नहीं है कि ये खाना है, यू कैन हैव पल्सेस, ग्रीन पीस, ओके। ये सब भी अपने आपके बॉडी को ग्रो करवाते हैं, आपको और स्ट्रॉन्ग नहीं, आपको और लंबा एंड गुड बॉडी करते हैं। वॉट एंड ऑल, द फर्स्ट वन इज मिल्क। मिल्क इज वेरी गुड फॉर योर बॉडी, यू शुड हैव मिल्क, यू शुड हैव कर्ड, ओके। ये सब बहुत अच्छा है बॉडी ग्रो करने के लिए। आप अभी बहुत छोटे हो ना, आपको स्ट्रॉन्ग एंड हेल्दी एंड ब्यूटिफुल बनना है, राइट? सो फॉर दैट यू हैव टू हैव द मिल्क, यू हैव टू हैव द ग्रीन पीस, ओके। ये सब आपके बॉडी के लिए बहुत अच्छा है। सो वॉट इट इज, इट इज मिल्क, फिश, meat, egg, pulses, green peas, chicken help us to grow. ये सब हमें grow करने में help करते हैं। नॉन वेजिटेरियंस जो खा रहे हैं let them have it, no problem. But normal जो food हमारा milk, दूध, तंदुरुस्ती की रक्षा ऐसा बोलते हैं ना, so have milk, have lots and lots of, and have lots and lots of curd also. ठंडा मत खाना, because of corona C we'll have this कफ एंड एवरीथिंग। डोंट हैव, मम्मी को बोलना फ्रेश जो सुबह दही जमाए एंड रात तक दही हो जाता है, एंड देन हैव इट, दैट इज गुड। रात को ज़्यादा दही नहीं खाना चाहिए, देन ऑल्सो यू कैन हैव अ लिटिल बिट, ओके। हैव बाई आफ्टरनून हैव कर्ड, दैट इज ऑल्सो गुड। मिल्क पियो सुबह रात को, आपकी बॉडी को बहुत स्ट्रेंथ बनाते हैं, राइट? So it is milk, fish, meat, egg, pulses and green peas and chicken help us to grow. They make our bones and muscles strong. These foods items are called bodybuilding food. The next one is protective food, jo hume protect karte. Food items like fruits and vegetables protect us from falling sick. They are called protective food. Besides, okay, now अभी हमारी बॉडी में है ना, ये प्रोटेक्टिव फूड का बहुत इम्पोर्टेंट ये है। व्हाई? बिकॉज हमारी बॉडी को एक अनजान वायरस के साथ हमें लड़ना है। सो हमारी बॉडी में यू शुड हैव लॉट्स ऑफ वेजिटेबल्स, लॉट्स ऑफ फ्रूट्स, सो दैट वी कैन फाइट अगेंस्ट दिस वायरस। एंड अभी ये वायरस के लिए नहीं, ऐसे ही उस वायरस जाने के बाद भी यू हैव टू टेक लॉट्स ऑफ वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स। ये वायरस के बाद कुछ और आएगा, उसके बाद कुछ और आएगा, तो हमें उससे पहले अपने बॉडी को प्रिपेयर करना है, वी शुड बी रेडी। सो हैव वेजिटेबल। दोपहर को मम्मी जब खाना देते हो पूरा सब्जी खाने का, एंड दिन में 2 बार फ्रूट्स खाने का, हैव एनी फ्रूट। मम्मी को बोलना फ्रूट्स दो, मम्मी मेरे को सब्जी भी दो, आफ्टरनून भी सब्जी खाना, रात को भी सब्जी खाना, विच मेक्स यू much stronger, healthier and your body gets protected.
Beside food, our body also needs water. We should drink plenty of water to stay healthy. अभी ये खाना तो एक साइड है, बट जो पानी करता है ना, ये खाना से ज़्यादा पानी करता है, हमारी बॉडी को बहुत स्ट्रॉन्ग बनाता है पानी। क्यों पता है? हमारी बॉडी में जो भी इम्प्योरिटीज है वो निकाल देता है पानी, एंड फूड डाइजेस्ट होने के लिए पानी चाहिए। हमारी बॉडी में 70% तो पानी ही है। अगर हमारी बॉडी में पानी कम हो गया, देन देर विल बी मेनी अदर प्रॉब्लम्स। सो यू शुड हैव वाटर, यू शुड हैव ऑल द एनर्जी गिविंग फूड, फॉर एग्जाम्पल राइस, वीट, शुगर, हनी, बटर, ऑयल। देन यू शुड हैव ऑल बॉडी बिल्डिंग फूड, मिल्क, फिश, मीट, एग, पल्सेस, ग्रीन रेस, एक्सेट्रा। देन यू शुड हैव ऑल द वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स एज अ प्रोटेक्टिव फूड। So with this, I have completed up till this. In the next video, I'll discuss with the meals. Okay, thank you.